जुकाम और एलर्जी से परेशान हैं। नंबर 1, कपालभाति प्राणायाम सर्दी खांसी में बलगम को पतला कर राहत देता है। नंबर 2, उज्जयी प्राणायाम श्वसन तंत्र को मजबूत और एलर्जी में आराम देता है। नंबर 3, भुजंगासन फेफड़े खोलकर सांस की तकलीफ में राहत देता है। नंबर 4, बालासन मानसिक तनाव और एलर्जी से मुक्ति प्रदान करता है। नंबर 5, वज्रासन श्वसन प्रणाली और पाचन को सुधारता है। नंबर 6, सर्वांगासन इम्यूनिटी बढ़ाकर जुकाम से बचाता है। नंबर 7, सेतुबंध सर्वांगासन साइंस और एलर्जी में आराम देता है। नंबर 8, अर्धमत्स्येंद्रासन श्वसन मार्ग को साफ और स्वस्थ बनाता है। नंबर 9, हस्त उत्तनासन शरीर को ऊर्जावान बनाकर ठंड से बचाता है। नंबर 10, उष्ट्रासन सीने को खोलकर सांस लेने में आसानी देता है। इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें।